अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अरुण है और आप देख रहे हैं अरुण टेक्निकल यूट्यूब चैनल। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो तक बासानी पहुंच सके। और आज मैं ख़ास वीडियो आप लोगों के लिए लेके आया हूँ जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि टाइमिंग चैन गोटे डालने का तरीका क्या है और ये ख़त्म क्यों होती हैं और इसकी सारी मालूमात मैं बताऊँगा आपको। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो नीचे आपको ऑप्शन नज़र आ रहा होगा सब्सक्राइब का, तो सब्सक्राइब करते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये भी मैंने ये खोला होगा मोटरसाइकिल एक, इसकी ये आप चैन देख लें। इसकी चैन में जो ये घुड़ियाँ होती हैं ये अंदर वाली, ये बहुत किस्म की है। अभी मैं आपको ये क्राउन की चैन खोल कर और इसके साथ रख कर दिखाऊँगा तो आपको जो है ना फ़र्क पता चल जाए। ये पुराना वाला चैन है और ये मैंने भी आपके सामने खोला। तो इसके अंदर वाली जो घुड़ियाँ हैं वो आप गौर करके देख सकते हैं कि इसमें कितना फ़र्क है। तो और उसके बाद ये चैन जो है ना बड़ा भी हो जाता है। जो नया होता है वो छोटा आता है और जो पुराना आता है वो लेंथ में लंबा हो जाता है। तो ये चैन ख़राब है और ये नए वाला चैन है। अभी इसी के साथ मैं आपको ये गोटे दिखाता हूँ। ये देखो, ये बड़ी गोट है हमारे पास, ये सारी ख़राब हो चुकी है, घिस गई है। तो ये हमारे पास जो है ना नई गोट है। आप इसमें फ़र्क देख सकते हैं कितना फ़र्क आ रहा है। और इससे कैसा ये छोटी है, छोटी गोट है ठीक, लेकिन ये सख्त हो गई है। और इसको आप देखें, ये इसमें थोड़ी लचक है, लचक खा रही है, लेकिन ये जो है ना ये बहुत हार्ड हो गई। तो ये दोनों गोटे हम नहीं डालेंगे और टाइमिंग चैन डालेंगे। तो अभी मैं आपको ये बता दूं कि टाइमिंग चैन की अगर हल्की आवाज़ हो तो आप ये वाला स्प्रिंग हार्ड डालकर आवाज़ को ख़त्म कर सकते हैं। लेकिन जब ज़्यादा आवाज़ आए तो फिर आप जो है ना टाइमिंग चैन को लाजमी डालें। टाइमिंग चैन को तो आवाज़ की यही पहचान है कि छन छन की आवाज़ इस साइड से आती है या शी की आवाज़ आती है टाइमिंग चैन की। तो अगर आप पहले ट्राई करें स्प्रिंग हार्ड डालकर ऐसे का, तो आवाज़ कंट्रोल हो जाएगा। कंट्रोल ना हो तो फिर आप टाइमिंग चैन गोटे नहीं डालें। तो फिर मैं तरीका बताता हूँ और इसी वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आपने टाइमिंग कैसे करनी है। इस गरारे की ये टाइमिंग बताई गई है और इसकी मैं टाइमिंग भी बताऊँगा आपने कैसे करना है। ये लेके ये टाइमिंग चैन अभी मैं डालकर आपको सारा तरीका बताता हूँ। ये मैंने चैन डाल ली है, अभी हम गोटे डालेंगे। ये छोटी गोट है और ये बड़ी गोट है। पहले मैं बड़ी गोट डाल लूँगा तो वो इजी है। अगर छोटी पहले गोट लगा दूँगा तो फिर बड़ी जाएगी नहीं, इसलिए हम पहले बड़ी गोट को एडजस्ट करेंगे। तो कॉमन दे है। आप मोटरसाइकिल लटा थोड़ा। ये इसका 10 नंबर का होता है ये काबला। तो ये कहीं इसकी है सिलेंडर की जोड़ी ख़राब हुई है तो किसी खरादी ने जो है ना ये 14 का जो है ना काबला लगाया है। तो ये मैं भी लगाऊंगा। इधर वैसे होता है 10 नंबर का। ये आपने बोर्ड का और इसका सुराख सेंटर करके तो ये काबला लगा। बाद में आप ऐसे इसको अंदर गरारे को चलाएंगे उंगली के साथ तो आपको पता चल जाएगा कि वो बैठ गई है।
अभी हम जो है इसकी डालेंगे छोटी गोट और उसके बाद हम लगाएंगे बड़ी गरारी और फिर हम जो है ना टाइमिंग का जो ये पिस्टन है और स्प्रिंग है वो हम लास्ट में डालेंगे। अभी मैं आपको टाइमिंग करके बताऊंगा। ये देखें, अगर आप पहले अगर ये आप पहले ये जो पिस्टन है ये लगा देंगे और स्प्रिंग डाल देंगे तो ये आपकी टाइमिंग गरारी जो है ना ये आपसे इजी सेट नहीं होगी। तो इसलिए पहले आप ये गरारी डाल के फिर उसके बाद वो टाइमिंग जो पिस्टन है वो आप सेट करें। इसको आपने जो है ना टॉप पे करना है, जहाँ पे पिस्टन आपका सिलेंडर के ऊपर टॉप पे आता है वहाँ पे आपने इसकी टाइमिंग करनी। ये टी का निशान, टी का ये जो लाइन है टी के साथ लाइन और ये जो टापे के ऊपर आपको ये दिया हुआ है इसको आपने बिल्कुल एक्यूरेट साइज़ में जो है ना आमने सामने रखना और इधर से फिर आप ये टाइमिंग करेंगे। ये देखें इधर से ये टी के साथ लाइन है और ये टापे के ऊपर निशान दिया हुआ है और इधर से ये गरारी का डॉट है और ये आपको निशान दिया हुआ है। इस निशान से ऊपर हो ये डॉट तो ये भी ऊपर है। तो ये आपकी टाइमिंग है इसकी टाइमिंग चैन की। इसको जो टी लगती है या चाबी लगती है वो 9 नंबर की लगती है और होंडा 70 में 8 नंबर की लगती है, चाइना में 9 की लगती है। ये भी मैं फुल टाइट करके आपको टाइमिंग चैन चेक करवाऊँगा। टाइट होगा टाइमिंग चैन वहाँ। ये 9 की टी के साथ इसको आपने ऐसे अच्छी तरह टाइट कर दें। ये 9 की टी के साथ हमें इसको अच्छी तरह टाइट कर लेना है। टाइमिंग सेट हो गई है। अभी हम जो है ये स्प्रिंग डालेंगे। ये स्प्रिंग अभी हम डालेंगे और ये इसका होल्ड लगाएंगे और फिर हम चेक करेंगे इससे हार्ड स्प्रिंग की हमें ज़रूरत है कि नहीं। अगर ज़रूरत होगी तो फिर हम थोड़ा हार्ड डालेंगे, क्योंकि जब भी नए टाइम चैन डाले तो स्प्रिंग थोड़ा नरम रखे, ज़्यादा हार्ड ना रखे। हार्ड रखने से जो है ना गरारी जो है ना नरम होती है, ये छोटे वाली, तो वो फिर धंधे जो है ना चैन खा लेता है, ख़राब कर देता है। ये देखिए ये भी चैन टाइट हो गया। जब मैंने खोला था तो ये चैन यहाँ पे था, अभी टाइट हो गया। अभी मैं आपको ये सारा बंद करके दिखाऊंगा। इसको आप कपड़े के साथ फिलहाल साफ करके तो सिलिकॉन लगा दे। इसकी जो इस साइड की सीलें हैं, मैग्नेट सील किट है, ये बिल्कुल ठीक है, तो ये हमें नहीं डालने की ज़रूरत नहीं। आप मिला हाफिज सिलिकॉन लेके ये आप इसकी हालत देख लें कितनी ब्लैक हो गई है। ये आयल जो है ना टाइम से चेंज नहीं हुआ, उसकी वजह से आयल अंदर गर्म होकर जलता रहा। तो आयल आप जल्दी चेंज
तो अभी हम इसको ये सिलिकॉन लगाएंगे, इसका छला ये ठीक है और सील भी ठीक है। तो हम अभी इसकी ये सिलिकॉन साइडों पे लगा के तो इसको फिट करेंगे और फिर लास्ट पर मैं आपको जो है ना इसका साउंड चेक करवाऊँगा स्टार्ट करके। तो पहले वैसे चेक करवा लेना चाहिए था लेकिन टाइम नहीं था, तो अभी हम इसको क्लोज करके तो आपको चेक करवाएंगे। कर दिया है। तो जब भी आप चैन गोटे डालें तो मैग्नेट का जो पुलर होता है वो आपके पास होना चाहिए ताकि आप मैग्नेट को आसानी से निकाल सकें। और जो हमारे पास बिट है मोटी वो भी आपके पास होनी चाहिए। हाँ जी, हो गया। तो वीडियो आपने पूरी देख ली है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा। तनवीर सपोर्ट मैं नहीं खड़ा जी की रजा लगो अला इंसाफ ने बैंक ने तले बिलाल को नैन डालो भाई हेलो जाने जाओ तो मैं सी यार रजा लगो मैं